अभी हमारे पास आईफोन X आया है, नॉट स्विचिंग ऑन फ़ोन है। तो चलिए फ़ोन को ओपन करके देखते हैं और क्या प्रॉब्लम है। तो फ़ोन को ओपन कर लेते हैं। एक डेड फ़ोन को कैसे रिपेयर करते हैं यही मैंने ये वीडियो में दिखाने की कोशिश की है। तो एक बार ओपन करके देखते हैं। ये फ़ोन पहले भी किसी ने ओपन की, कोई टेक्नीशियन ने कहीं पे भी कस्टमर ने करवाया है तो बहुत इजीली ओपन हो जा रहा है। ये देखो, ये इसके अंदर प्लेट भी नहीं है, तो इससे पहले ये फ़ोन ओपन हो चुका है। तो एक बार हम देख लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, शॉर्टिंग चेक करेंगे कि क्या कोई फ़ोन में शॉर्टिंग है कि नहीं, क्योंकि मैंने चार्जर में चेक किया था, कोई एम्पियर नहीं ले रहा था चार्जर में। तो इसके लिए मैं सबसे पहले चार्जर को लगा के देख लेते हैं पहले, क्या कोई वोल्टेज लेता है कि नहीं बैटरी कनेक्टर पे। ये देखो, मैंने चार्जर कनेक्ट कर दिया। अब हम चेक करेंगे कि बैटरी कनेक्टर पे कोई वोल्टेज बनता है कि नहीं। ये देखो, कोई कुछ भी वोल्टेज नहीं बन रहा है। इसका मतलब ये है कि फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग ही है। इसके लिए बैटरी कनेक्टर पे कोई वोल्टेज नहीं आ रहा है, आप देख सकते हो। देखो, कोई भी वोल्टेज नहीं बन रहा है। एक बार हम बजर रेंज में सेट करके मल्टीमीटर को चेक करते हैं शॉर्टिंग है कि नहीं। देखो, 414 एक साइड पे आ रहा है। रिवर्स बायस में अब देखो, दूसरी साइड पे 495 आ रहा है, 495। देख सकते हो फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग है, मल्टीमीटर में भी शॉर्टिंग ही दिखा रहा है। तो ये कहीं ना कहीं VCC मेन लाइन ही शॉर्ट लग रही है मेरे को। देखो 414, ये देखो 500 के आसपास पे रीडिंग आ रहा है। मतलब एक साइड पे 1000 से ऊपर होना चाहिए और दूसरी साइड पे 350 400 के आसपास में होना चाहिए। तो इसका मतलब ये शॉर्टिंग ही है फ़ोन। एक बार हम क्या करेंगे, पीसी में जाके हम पिप मैप में चेक करते हैं VCC मेन लाइन कौन सी है, क्योंकि हमको मदरबोर्ड को ओपन नहीं करना है, मतलब सेपरेट नहीं करना है। बिना सेपरेट ही हम ये फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग निकालने की कोशिश करेंगे, बिना सेपरेट किए हुए। ये देखो, आईफोन X मैंने खोल लिया है। ये वाली VCC मेन लाइन है। तो ये तो मदरबोर्ड के अंदर में, अंदर की साइड है। कोई मदरबोर्ड के ऊपर कोई VCC मेन, ये देखो, ये डिस्प्ले कनेक्टर की ये कनेक्टर पे VCC मेन लाइन जा रही है। तो यहाँ पे हम हाई पावर का झटका देके वो शॉर्टिंग को, जो भी कैपेसिटर होगा वो शॉर्टिंग को हम बंद कर देंगे, मतलब जल जाएगा। देख सकते हो VCC मेन लाइन में बीप बजर की आवाज़ आ रही है। एक बार DC पावर सप्लाई में हम कनेक्ट करके देख लेते हैं। अब देख सकते हो यहाँ पे भी फुल शॉर्टिंग दिखा रहा है DC पावर सप्लाई। चलो, अब हम क्या करेंगे, शॉर्ट किलर को
1.5 वोल्टेज की रेंज में 1.5 एम्पियर की रेंज में सेट करके उसको हाई पावर का झटका देंगे। ये देखो बिग बाज़र की आवाज़ आ रही है, ये हम अभी शॉर्टिंग निकाल रहे हैं। ऐसे करके जो भी कैपेसिटर अंदर में होगा वो बंद हो जाएगा। थोड़ा एम्पियर को बढ़ा देते हैं क्योंकि कैपेसिटर अभी बंद नहीं हुआ। ये देखो अभी आवाज़ नहीं आ रही, उसका मतलब ये कि ये हमारा जो भी शॉर्टिंग था वो निकल चुका है। वो जो कैपेसिटर था वो अंदर में कहीं पे बंद हो गया, मतलब जल गया है। तो अभी हम क्या करेंगे कि आप देख सकते हो बीप बजर की आवाज़ नहीं आ रही है। अगर मल्टीमीटर में देख लेते हैं, पहले वहाँ पे बीप बजर की आवाज़ आ रही थी मल्टीमीटर में। तो अभी क्या रीडिंग आता है कि नहीं वो हम चेक कर लेते हैं। चलो हम पहले रीडिंग को देख लेते हैं। ये देखो रीडिंग आ गया, उसका मतलब ये है कि हमारा जो शॉर्टिंग था वो परमानेंटली निकल ही गया है। आप देख सकते हो, एक बार फिर से मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको। ये देखो ये रीडिंग आ गया, उसका मत कनेक्ट करके देख लेते हैं कि क्या हमारा फ़ोन ऑन होता है कि नहीं, क्योंकि बैटरी तो लो होगा। तो एक बार चार्जिंग में लगा के चेक करते हैं। चार्जिंग का इंडिकेट जो होना चाहिए अगर फ़ोन ऑन होता है तो। ये देखो ये आ गया, आप देख सकते हो। इसका मतलब ये था कि ये इसके अंदर जो शॉर्टिंग था हमने वो निकाल दिया, ये फ़ोन सही हो गया। अभी ये चार्ज होगा, थोड़ी देर के बाद ये फ़ोन भी ऑन हो जाएगा। तो ये देखो ये मैंने बाहर से ही शॉर्टिंग निकाल लिया। अगर सेपरेट करने जाओगे तो 2-3 घंटा ऐसे ही निकल जाएगा। तो अगर इस तरीके का आपके पास कोई फ़ोन आता है जो डबल डेकर इंजन होता है और फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग है, तो सबसे पहले आपको नॉलेज होना चाहिए ये कोई आईसी में शॉर्टिंग है या कैपेसिटर में। तो ये देखो हो गया है।